વિસ્તારમાં આવેલા ત્રીસ વર્ષ જૂના જનેપુરી અપાર્ટમેન્ટનો સ્લેબ રાત્રીના સમયે ધરાશાય થયો હતો જેને લઈને બાજુમાં આવેલા પ્રતિક્ષા લોકોમાં ડર જોવા મળ્યો હતો અપાર્ટમેન્ટ ખાલી કરી દેવાયું છે પરંતુ ઉતારાયું નથી બાજુમાં જની એપાર્ટમેન્ટ અપાર્ટમેન્ટ ખૂબ જ જજરી છે અને તેમાં હજુ પણ લોકો વસવાટ કરી રહ્યા છે તો બાજુ સોસાયટીના લોકોએ વારંવાર રજૂઆત કરીવા છતાં પણ હજુ સુધી કોઈ જ નિવેડો આવ્યો નથી હાલ તો રાત્રિના સમયે સ્લેબ ધરાશાયી થયો છે જો આ સ્લેબ દિવસે ધરાશાય થઈ હોત તો જાનહાનિ થા તેમ સ્થાનિકોએ કહ્યું હતું मेरा नाम अमीषा बामनी है प्रतीक्षा हाउस ट्वेंटी एट नंबर कितने चुना बिल्डिंग और कब घटना ये बिल्डिंग ट्वेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड है कितने बजे घटना बना ये करीबन रात डेढ़ बजे से दो बजे तक आउट हुआ ऐसा सबसे पहले लगा फिर बाद में हमने देखा तो ये तो बिल्डिंग हो गई है एसएमसी वाले क्या कुछ कंप्लेन किए कुछ ए, ए, बहुत कंप्लेन की बिल्डर को भी बहुत कंप्लेन की लेकिन हमें ऐसा बाहर से माल पता चला कि एक करोड़ करीबन रुपए देकर उसको सब कुछ डाप दा, दिया है क्या हम कुछ नहीं करने वाला हमें पैसा मिल गया है क्या लगता है आपको मेरे जिंदगी तो इतना जानहानी हो सकती है करीबन बहुत लोगों की जान हानि हो सकती है क्योंकि ये जो वो सिटिंग एरिया है वहाँ पे सीनियर सिटीजन बच्चे लोग ये हमारी बाई लोग सब इधर काम कर रहे हैं और ये घर में ओनली सिर्फ लेडीज ही रहती है और सब लेडीज जॉब कर रही है ओनली एटी टू ईयर्स बाई घर में रहते हैं एस एम का क्या कहना है एस एम सी ने कोई कोई भी कोई हमें ऑनलाइन कंप्लेन की कुछ भी किया लेकिन कोई रिस्पॉन्स ही नहीं मिला हमें इधर से और बोल दिया कि इधर से घर खाली करके चले जाओ हमारा खुद का घर और हम घर कैसे खाली करें